मैं हूं नफीसा खान और आप देख रहे हैं जीवन कोश। दोस्तों, हर किसी को खूबसूरत दिखना पसंद होता है और इसके लिए मार्केट में कई तरह के मेकअप प्रोडक्ट भी मौजूद हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि आप सिर्फ मेकअप से ही खूबसूरत लगें। बिना मेकअप के भी आप निखार पा सकती हैं। इसके लिए आपको अपनी स्किन की केयर करना बेहद ज़रूरी है। स्किन केयर के लिए कुछ बेसिक रूटीन फॉलो करने पर आपको भी हर रोज़ दमकती त्वचा मिलेगी। इसके लिए आपको ज़्यादा मेहनत करने की भी ज़रूरत नहीं है, बस रोज़ कुछ आसान से स्टेप्स फॉलो करने होंगे। और क्या हैं ये स्टेप्स, आइए जानते हैं। सबसे पहले तो अपने चेहरे को क्लीन रखें। अपने स्किन का ध्यान रखने के लिए सबसे पहले आपको सफाई पर ध्यान देना ज़रूरी है। रात में सोते वक्त पसीने और तकिए से गंदगी आपकी त्वचा के पोर्स में चली जाती है और पोर्स को बंद कर देती है। इसीलिए सुबह उठकर चेहरे को किसी अच्छे क्लींजर से क्लीन करें, इससे आपकी स्किन रिफ्रेशिंग रहती है। बात करेंगे अब शहद की। शहद आपकी त्वचा के लिए वरदान की तरह काम करता है। बस करना आपको यह है कि आप थोड़ा सा शहद लें और चेहरे पर इसकी एक पतली सी लेयर लगा लें। इसे सूखने दें और 10-15 मिनट के बाद चेहरा धो लें। रोजाना ऐसा करें, जल्द ही आपको दमकती त्वचा मिल जाएगी। बात करेंगे बर्फ की। ग्लोइंग स्किन के लिए आपको कोई लंबा चौड़ा रूटीन फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, बस चंद बर्फ के टुकड़ों को इस्तेमाल करके भी आप ग्लोइंग स्किन पा सकती हैं। आपको करना यह है कि एक बर्फ के टुकड़े को कपड़े में बांध लें और चेहरे पर चारों ओर धीरे धीरे गोल गोल घुमाते हुए रगड़ना शुरू करें। सिर्फ 2 मिनट ही आपको ऐसा करना है। इससे ना ही सिर्फ बढ़ती उम्र का असर आपके चेहरे पर कम होगा, बल्कि चेहरे पर एक निखार भी आ जाएगा। बात करेंगे अब घर पर बने टोनर की। अगर आप बाजार में मिलने वाले टोनर का इस्तेमाल नहीं करना चाहती हैं, तो घर पर टोनर बनाएं। इसके लिए एक खीरे का रस निकालें, इसमें गुलाब जल मिलाकर स्प्रे बॉटल में भरकर रख लें। इसे आप टोनर की जगह इस्तेमाल कर सकती हैं, इससे भी आपके चेहरे का निखार बढ़ जाएगा। तो ये थे वो छोटे छोटे से बेहद ही आसान से उपाय जिससे आप बिना मेकअप के ग्लोइंग स्किन पा सकती हैं। उम्मीद करते हैं ये खास जानकारी आपको पसंद आएगी, आपके काम आएगी। और अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें जीवन कोश को और बने रहें जीवन कोश के साथ।